ये है गुजरांवाला, पाकिस्तान का एक बड़ा शहर जो अपनी तेजी और मेहनती लोगों के लिए मशहूर है। और इसी शहर की एक अहम पहचान गुजरांवाला रेलवे स्टेशन। रेलवे पाकिस्तान की शनाख्त है और गुजरांवाला का ये स्टेशन रोजाना हजारों मुसाफिरों को उनकी मंजिलों तक पहुंचाता है। इस स्टेशन की नई इमारत 1 अप्रैल 2019 को इस वक्त के रेलवे मिनिस्टर शेख रशीद अहमद ने इफ्तिताह की। तकरीबन 5 करोड़ रुपए की लागत से तैयार ये इमारत शहर के लिए एक नया तोहफा थी। आज भी ये रेलवे स्टेशन सिर्फ सफर का जरिया नहीं बल्कि गुजरांवाला की जिंदगी का एक रोशन मंजर है। यहाँ से गुजरती रेलगाड़ियाँ सिर्फ लोहे की पटरी पर नहीं चलती बल्कि शहर के लोगों की कहानियाँ, उनके ख्वाब और उनकी मेहनत को भी अपने साथ लिए चलती है। गुजरांवाला रेलवे स्टेशन एक ऐसा मरकज जो शहर की रूह से जुड़ा हुआ है और जो हर दिन एक नई दास्तान सफर लिखता है।